अष्टांग संग्रहम का पेज नंबर 5। इसमें कहा गया है, ये बात पित्त कफ दोष यद्यपि सारे संसार में व्याप्त हैं, तथापि नाभि के नीचे वायु, हृदय और नाभि के मध्य में पित्त और हृदय के ऊपर कफ विशेषता रहते हैं। इतना ही नहीं, ये बात पित्त कफ शरीर से संबंधित सब अवस्थाओं में ओतप्रोत हैं तथा वायु के अंतिम काल में यानी वृद्धावस्था में वायु, आयु के मध्य काल में यौवन अवस्था में पित्त और आयु के आदि काल में यानी कि बाल्यावस्था में कफ की प्रधानता रहती है। इसी प्रकार दिन के अंतिम भाग में वायु की, दिन के मध्य भाग में पित्त की और दिन के प्रथम भाग में कफ की प्रधानता रहती है। और रात्रि के अंतिम चरण में वायु की, रात्रि के मध्य भाग में पित्त की और रात्रि के प्रथम भाग में कफ रहता है। और भोजन के जीर्ण होने के समय वायु की और भोजन के परिपाक विदाह काल में पित्त की और भोजन खाने के उपरांत मुक्त अवस्था में कफ की प्रधानता रहती है।